ओंकार वाहेगुरु जी की फतेह, वाह श्री गोदी जी की पाठ है, दसवें पुतन जी समर्पय गुरु नानक लिए तैयार, श्री गुरु अंगद से अमरदास रामदास है हो सहाय, अर्चन पर गोविंद नो सिमरो श्री हरि राय, श्री हरि कृष्ण जी की लिए कृष्णा सब जय, तेग बहादुर सिमरिया कर नाम निधावे, सब साईं हो सहाय, दसवें पातशाह श्री गुरु गोविंद जी सब साईं हो सहाय, ਇਸਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਜੋਤ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਦੀਦਾਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਪੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਬੋਲੇ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਚੋਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਚਾਲਿਆਂ ਜੱਟਿਆਂ ਅੱਠਿਆਂ ਜੱਟਿਆਂ ਧੱਤਿਆਂ ਜੱਟਿਆਂ ਜਨਾਨਾ ਜੱਟਿਆਂ ਪੰਥ ਪਿਆਰ ਦੇ ਪਿਆਰ ਕੇ ਨਿਵਾਜ ਦੇ ਪੰਡਿਤ ਕੀਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਚ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਪੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਬੋਲੇ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿਮਣੀਆਂ ਨੇ ਚਰਨ ਬਣ ਬਣ ਕਟਾਇਆ, ਖੋਪੀਆਂ ਲਵਾਈਆਂ ਆਰਿਆਂ ਦੇ ਧਰਮ ਲਈ ਹਾਰਿਆ, ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਤਿੰਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੇ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੇ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਤਿਨਾਮ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਜੀ, ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਾਵਨ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਸਰਬੱਤ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਜਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਤਾਂ ਰੱਖਿਆ ਰਿਹਾ, ਦੇਵ ਕੇ ਫਤਿਹ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦਾ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਕਾਇਮ ਬੋਲ ਬਾਲਾ ਬੋਲ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ, ਰਸਦਾਨ, ਵਿਵੇਕ ਦਾਨ, ਉਸਤਾ ਦਾਨ, ਚੌਕਾ ਦਾਨ, ਦਾਨਾ ਸਿਰ ਦਾਨ, ਨਾਮ ਦਾਨ, ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਦੇ ਇਸ਼ਨਾਨ, ਲੋਕਿਆਂ ਚੰਡੇ ਬੁੰਗੇ ਜੁਗੋ ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ, ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਬਾਲਾ ਬੋਲ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸੰਦਾ ਮਨ ਨਿਵਾ ਮਤ ਤੇ ਪਤਾ ਰਖਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਜਿਨ ਮਾਣਿਆ ਦੇ ਮਾਣ ਦਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਆਪ ਦੇ ਜੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ। ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਟ੍ਰੈਜਰ ਕੋਲ ਸਲਾਹ ਦੀ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕਬੂਲ ਕਰਨਾ, ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਨਾ, ਤੇ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲ ਜੋ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਕੀਤਾ ਵੈ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਨਾ ਤੇਰੇ ਸਾਰੇ ਸੇਵਕ ਦਾ ਭਲਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਭੈਰ, ਅਕਾਲ ਮੂਰਤਿ ਅਜੂਨੀ ਸਚਾ ਬ੍ਰਹਮ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ, ਅਕਾਲ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਹੈ ਵੀ ਸਤਿ ਨਾਨਕ ਪੁਰਖੀ ਦੀ ਸਚ। ਅੰਗ ਨੰਬਰ 1150 ਪੈਰੋਂ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ, ਮਨ ਤਨ ਰਾਤਾ ਰਾਮ ਰੰਗ ਚਰਣੈ, ਸਰਬ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰਨ ਕਰਣੈ, ਆਠ ਤਹਿਰ ਗਾਵਤ ਭਗਵੰਤ, ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਮੋ ਪੂਰਾ ਮੰਤ, ਸੋਵਡ ਭਾਗੀ ਜਿਸ ਮਨ ਪਿਆਰ, ਤਿਸ ਕੈ ਸੰਤਰ ਸੰਸਾਰ, ਸੋਇ ਜਿਆਨੀ ਜੇ ਸਿਮਰੈ ਏਕ, ਸੋਤ ਨਵੰਤਾ ਜਿਸ ਬੁਧ ਵਿਵੇਕ, ਸੋ ਕੁਲਵੰਤਾ ਜੇ ਸਿਮਰੈ ਸਾਮੀ, ਸੋ ਖਤਵੰਤਾ ਜੇ ਆਪ ਜਾਨੀ, ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਪਰਮ ਪਦ ਪਾਇਆ, ਗੁਰ ਗੋਪਾਲ ਦੇ ਨੈਣ ਧਿਆਇਆ, ਟੂਟੇ ਬੰਧਨ ਪੂਰਨ ਆਸਾ, ਹਰ ਕੇ ਚਰਨ ਵਿਚ ਮਨ ਨਿਵਾਸਾ, ਕਉ ਨਾਨਕ ਜਾ ਕੇ ਪੂਰਨ ਕਰਮਾ, ਸੋ ਜਨ ਆਇਆ ਪ੍ਰਭੂ ਸਰਨਾ, ਆਪ ਪਵਿੱਤਰ ਪਾਵਨ ਸਭ ਕੀ ਨੇ, ਰਾਮ ਰਸਾਇਣ ਰਚਨਾ ਕੀ ਨੇ, ਆਪ ਪਵਿੱਤਰ ਪਾਵਨ ਸਭ ਕੀ ਨੇ, ਰਾਮ ਰਸਾਇਣ ਰਚਨਾ ਕੀ ਨੇ। ਪੈਰੋ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ, ਮਨ ਤਨ ਲਾਤਾ ਰਾਮ ਰੰਗ ਕਰਣੇ, ਸਰਬ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰਨ ਕਰਣੇ। ਤ੍ਰਿਪਤ ਜੀ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਕਰੋ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਪੈਰੋ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ, ਮਨ ਤਨ ਰਾਤਾ ਰਾਮ ਰੰਗ ਚਰਨੇ, ਸਰਬ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰਨ ਕਰਨੇ, ਆਠ ਪਹਿਰ ਗਾਵਤ ਭਗਵੰਤ, ਸਤਿਗੁਰ ਦੀਨੋ ਪੂਰਾ ਮੰਤ। ਹੇ ਭਾਈ, ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਗੁਣਾਂ ਨਾਲ ਭਰਪੂਰ ਨਾਮ ਮੰਤਰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਉਸਦੀ ਉਮਰ ਅੱਠੇ ਪਹਿਰ ਭਗਵਾਨ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾਉਂਦਿਆਂ ਬੀਤਦੀ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਉਸਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਲੋੜਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਉਸਦਾ ਤਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਮਸਤ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ।
सोवड़ भागी जिस नाम प्यार तिसके संग तरह संसार रहो। ये भाई जिस मनुख का परमात्मा दे नाम विच प्यार बन गया है वो वड्डे भागा वाला है। उस मनुख दी संगत विच सारा जगत संसार समुंदर तो पार लंघ जाता है रहाओ। सोई ज्ञानी जे सिमरे एक सो तनवंता जिस बुद्ध विवेक सो कुलवंता जे सिमरे स्वामी सो पतिवंता जे आप पछानी। ए भाई जेड़ा मनुख एक प्रभु का नाम सिमरता रहता है वही आत्म जीवन की सूझ वाला हुंदा है। जिस मनुख नु चंगे मंदे कर्म दी परख दी अकल आ जाती है वह मनुख नाम धन का मालक बन जाता है। जेड़ा मनुख मालक प्रभु नु याद करता रहता है वह सब तो उच्चे प्रभु नाल छो के उच्चे कुल वाला बन गया। जेड़ा मनुख अपने आचरण तो पड़तालदा रहता है वह लोक परलोक विच इज्जत वाला हो जाता है। गुर प्रसाद परम पद पाया गुण गोपाल दिन रैन त्याया टूटे बंधन पूरन आस हर के चरण रिद माहे निवासा। हे भाई जिस मनुख ने गुरु की कृपा नाल दिन रात हर वेले परमात्मा दे गुण गाने शुरू कर दिते उसनु सब तो उच्चा आत्मक दर्जा मिल गया। उस दिया माया दे मोह दिया सब फाइया टुट गईया उस दिया सब आसा पूरियां हो गईया परमात्मा दे चरण उस दे हृदय विच सदा लई टिक गए। को नानक जाके पूरन करमाम से सो जन आया प्रभु की शरणा आप पवित्र पावन सब कीने राम रसायन रसना चीने। हे नानक हे भाई जिस मनुख दे पूरे पाग जाग पैंदे हन ओ मनुख परमात्मा दी शरण विच आ पैंदा है। ओ मनुख आप सुचे आचरण वाला बन जाता है जेड़े उसकी संगत विच करदे जेड़े उसकी संगत करदे हन सारिया नू भी पवित्र जीवन वाला बना लैंदा है। ओ मनुख अपनी जीभ नाल सब रसां तो श्रेष्ठ नाम रस नू चखदा रहंदा है। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। नंबर 24 ठीक है जी। श्री राग महला पहला कर तीजा अमल कर तरती बीज जो कर सच की महाबंधित दे पानी होए किसान ईमान जमाए लै पिसत दोजक मूड़े जानी मत जान बलि पाया माल के माने गुरु की शोभा एक दिव्य जन्म गवाया रहा है बतन तिड़को हे मन नीड़ को कमल की सार नहीं मूल पाई और उस्ताद मित्र हाँ ना बोले कि जाना आखर सुनना पार्थी बाणी इसमें रखता माया कसम की नजर दिले पसंद हर एक त्याया ठीक कर रखे पंच साथी नाम सुतान मत पतिलाई नानक आखे राहे पैसा माल धन चित्तपूर सिंगाई इसकी व्याख्या करो तुझे। ठीक है ओके जी ओके। वाहेगुरु हे काजी अपने रोजाना हरेक कर्म नु पोएम बना इस कर्म पोएम विच गुरु दा शब्द भी पा सिमरन तो पैदा होण वाली आत्मक सुंदरता दा पाणी उस अमल पोएम विच सदा देंदा रहो। किसान वर्गा उद्यमी बन तेरी इस किसानी विच श्रद्धा दी खेती उगेगी। हे मूर्ख सिर्फ इस तरीके नाल समझ आवेगी कि बहशत की है ते दो दो दोजख की है। मत जान सह गली पाया माल के माने रूप की शोभा इत विधि जन्म गवाया रहो। हे काजी
ਇਹ ਨਾ ਸਮਝੀ ਕਿ ਨਿਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਰੱਬ ਮਿਲ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਬੇਮਾਨੀਆਂ ਕਰਕੇ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਧਨ ਦੇ ਅਹੰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਟਿਕੇ ਰਹੇ, ਜੇ ਕਾਮਾਂ ਤੁਰ ਹੋ ਕੇ ਰੂਪ ਦੀ ਸੋਭਾ ਵਿੱਚ ਮਨ ਜੁੜਿਆ ਰਿਹਾ, ਤਾਂ ਬਾਹਰੋਂ ਮਜ਼ਹਬ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸਵਾਰ ਸਕਦੀਆਂ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਨੁੱਖਾ ਜਨਮ ਅਜਾਈ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਰਹਾਉ ਐਬ ਤਨ ਚਿਕੜੋ ਇਹ ਮਨ ਬੀਡ ਕੋ, ਕਮਲ ਕੀ ਸਾਰ ਨਹੀਂ ਮੂਲ ਪਾਈ, ਪੌਰ ਉਸਤਾਦ ਨਿਤ ਪਾਖਿਆ ਬੇਲ ਬੋਲੇ, ਕਿਉਂ ਬੁਝੇ ਜਾਂ ਨਹਿ ਬੁਝਾਈ। ਜਦ ਤੱਕ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦਾ ਚਿੱਕੜ ਹੈ, ਤੇ ਇਹ ਮਨ ਉਸ ਚਿੱਕੜ ਵਿੱਚ ਡੱਡੂ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਚਿੱਕੜ ਵਿੱਚ ਉੱਗੇ ਹੋਏ ਕੋਲ ਫੁੱਲ ਦੀ ਕਦਰ ਇਸ ਡੱਡੂ ਮਨ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੈ ਸਕਦੀ। ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਸੂਝ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ। ਭੋਰਾ ਆ ਕੇ ਕੋਲ ਫੁੱਲ ਉੱਤੇ ਗੁੰਜਾਰ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਕੋਲ ਫੁੱਲ ਦੇ ਪਾਸ ਹੀ ਚਿੱਕੜ ਵਿੱਚ ਮਸਤ ਡੱਡੂ ਫੁੱਲ ਦੀ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ। ਗੁਰੂ ਭੋਰਾ ਸਦਾ ਹਰੀ ਸਿਮਰਨ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਡੱਡੂ ਮਨ ਉਸ ਉਪਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ। ਇਸ ਨੂੰ ਅਜਿਹੀ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਆਖਣ ਸੁਣਨਾ ਪੌਣ ਕੀ ਬਾਣੀ, ਇਹ ਮਨ ਰਤਾ ਮਾਇਆ, ਖਸਮ ਕੀ ਨਦਰ ਦਿਲੇ ਪਸਿੰਦੇ, ਜਿੰਨੀ ਕਰ ਏਕ ਧਿਆਇਆ। ਹੇ ਕਾਜ਼ੀ, ਜਦ ਤੱਕ ਇਹ ਮਨ ਮਾਇਆ ਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰੰਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਮਜ਼ਹਬੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਸੁਣਨੇ ਸੁਣਾਣੇ ਬੇਅਸਰ ਹਨ। ਉਹੀ ਬੰਦੇ ਮਾਲਕ ਰੱਬ ਦੀ ਮਿਹਰ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਹਨ, ਉਹੀ ਬੰਦੇ ਉਸਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰੇ ਹਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪੂਰੀ ਸ਼ਰਧਾ ਨਾਲ ਉਸ ਨੂੰ ਸਿਮਰਿਆ ਹੈ। ਤੀਕਰ ਰੱਖੇ ਪੰਜ ਕਰ ਸਾਥੀ, ਨਾਉ ਸ਼ੈਤਾਨ ਮਤ ਕਟ ਜਾਈ, ਅਡਾਨਕ ਆਖੇ ਰਾਹ ਪੈ ਚਲਣਾ, ਮਾਲ ਤਨ ਕਿਤਕੂ ਸੰਜਿਆਈ। ਹੇ ਕਾਜ਼ੀ, ਤੂੰ 30 ਰੋਜ਼ੇ ਗਿਣ ਕੇ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, 5 ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਾਥੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਵਿਖਾਵੇ ਦੀ ਖਾਤਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲੋਕ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਖਣ ਲੱਗ ਪੈਣ। ਪਰ ਨਾਨਕ ਆਖਦਾ ਹੈ, ਹੇ ਕਾਜ਼ੀ, ਜੀਵਨ ਦੇ ਸਹੀ ਰਸਤੇ ਉੱਤੇ ਤੁਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਤੂੰ ਠੱਗੀ ਫਰੇਬ ਕਰਕੇ ਮਾਲ ਧਨ ਕਿਉਂ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਤੂੰ ਨਿਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਿਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਅੰਦਰੋਂ ਤੂੰ ਧਨ ਦੇ ਲਾਲਚ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਕਾਮ ਵਾਸ਼ਨਾ ਵਿੱਚ ਅੰਨਾ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਹੈ। ਇਹ ਰਸਤਾ ਆਤਮਕ ਮੌਤ ਦਾ ਹੈ। ਮੌਲਾ ਜਿਨ ਜਗ ਮੋਲਿਆ ਹਰਿਆ ਜੇ ਬੋ ਤੇਰਾ ਪੜਿਆ ਹੋਵੇ ਕੀ ਨਾ ਕਰੀਏ ਪਾਈ ਕਿਰਪਾ ਜੀ ਜੀ ਆਪ ਜਿਆ ਇਕ ਨਾਮ ਕੀਆ ਆਧਾਰੋ ਐਡੀ ਹੋਤੀ ਗਨ ਜਾਤੀ ਜਿਤ ਮਿਲਨ ਹਾਰੋ ਪੰਜ ਵਕਤ ਨਿਵਾਜ ਦਾਰਾ ਪੜੇ ਪਤੇ ਬ ਪੁਰਾਣਾ ਨਾਨਕ ਆਖੇ ਸੀ ਗੋਰ ਸਦੇ ਵੇ ਨਾ ਖਾਣਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸ੍ਰੀ ਰਾਗ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ ਕਰ ਚੌਥਾ। ਸੋਈ ਮੌਲਾ ਜਿਨ ਜਗ ਮੋਲਿਆ, ਹਰਿਆ ਕੀਆ ਸੰਸਾਰੋ, ਆਬ ਖਾਕ ਜਿਨ ਬੰਦ ਰਹਾਈ, ਤਨ ਸਿਰਜਣ ਹਾਰੋ। ਜਿਸ ਮਾਲਕ ਨੇ ਸਾਰਾ ਜਗਤ ਪ੍ਰਫੁੱਲਤ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿਸਨੇ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਹਰਾ ਭਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿਸਨੇ ਪਾਣੀ ਤੇ ਮਿੱਟੀ ਵਿਰੋਧੀ ਤੱਤ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ ਹਨ, ਉਹ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਤਨ ਹੈ। ਉਸਦੀ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਕਰੋ, ਉਹੀ ਅਸਲ ਮਾਲਕ ਹੈ। ਮੌਤ ਦਾ ਮਾਲਕ ਵੀ ਉਹੀ ਹੈ। ਵਿਰੋਧੀ ਤੱਤਾਂ ਵਾਲੀ ਖੇਡ ਆਖਰ ਮੁੱਕਣੀ ਹੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੇ ਉਹੀ ਮੁਕਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਮਰਨਾ ਮੁੱਲਾ ਮਰਨਾ, ਪੀ ਕਰ ਤਾਰੋ ਡਰਨਾ ਰਹਾਓ। ਹੇ ਮੁੱਲਾ, ਮੌਤ ਦਾ ਡਰ ਹਰੇਕ ਦੇ ਸਿਰ ਉੱਤੇ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੇ ਰੱਬ ਤੋਂ ਹੀ ਡਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਰੱਬ ਦੇ ਡਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਹੀ ਫਬਦਾ ਹੈ, ਭਾਵ ਰੱਬ ਦੇ ਡਰ ਵਿੱਚ ਰਿਹਾ ਹੀ ਮੌਤ ਦਾ ਡਰ ਦੂਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਤਾਂ ਤੂੰ ਮੁੱਲਾ ਤਾਂ ਤੂੰ ਕਾਜੀ, ਜਾਣੇ ਨਾਮ ਖੁਦਾਈ, ਜੇ ਬੋ ਤੇਰਾ ਪੜਿਆ ਹੋਵੇ
ਕੋ ਰਹੇ ਨਾ ਪਰੀਏ ਪਾਈ। ਮਜ਼ਹਬੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨੀਰੀਆਂ ਪੜ੍ਹ ਲੈਣ ਨਾਲ ਅਸਲ ਕਾਜ਼ੀ ਮੁੱਲਾ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕੀਦਾ। ਤਦੋਂ ਹੀ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੁੱਲਾ ਸਮਝ, ਤਦੋਂ ਹੀ ਕਾਜ਼ੀ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਡੂੰਘੀ ਸਾਂਝ ਪਾ ਲਏਗਾ ਤੇ ਮੌਤ ਦਾ ਡਰ ਮੁਕਾ ਲਏਗਾ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਭਾਵੇਂ ਤੂੰ ਕਿਤਨਾ ਹੀ ਮਜ਼ਹਬੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪੜ੍ਹ ਜਾਏ, ਮੌਤ ਫਿਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਟਲੇਗੀ। ਜਦੋਂ ਸਵਾਸ ਪੂਰੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਸੋਈ ਕਾਜੀ ਜਿਨ ਆਪ ਤਜਿਆ, ਇੱਕ ਨਾਮ ਕੀਆ ਆਧਾਰੋ, ਹੈ ਵੀ ਹੋਸੀ ਜਾਏ ਨਾ ਜਾਸੀ ਸੱਚਾ ਸਿਰਜਣਹਾਰੋ। ਉਹੀ ਮਨੁੱਖ ਕਾਜੀ ਹੈ ਜਿਸਨੇ ਆਪਾ ਭਾਵ ਤਿਆਗ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਸਨੇ ਉਸ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਆਸਰਾ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਜੋ ਹੁਣ ਵੀ ਹੈ, ਅਗਾਂਹ ਨੂੰ ਵੀ ਰਹੇਗਾ, ਜੋ ਨਾ ਜਮਦਾ ਹੈ ਨਾ ਮਰਦਾ ਹੈ, ਜੋ ਸਦਾ ਕਾਇਮ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਤੇ ਸਭ ਦਾ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਪੰਜ ਤਖਤ ਨਿਵਾਜ ਗੁਜ਼ਾਰੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਤੇਬ ਕੁਰਾਨਾ, ਨਾਨਕ ਆਖੇ ਗੌਰ ਸਦੇਈ ਰਹਿਓ ਪੀਣਾ ਖਾਣਾ। ਹੇ ਕਾਜ਼ੀ, ਤੂੰ ਪੰਜੇ ਵੇਲੇ ਨਿਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਕੁਰਾਨ ਅਤੇ ਹੋਰ ਆਪਣੀਆਂ ਮਜ਼ਹਬੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਵੀ ਸਵਾਰਥ ਵਿੱਚ ਬੱਝਾ ਰਹਿ ਕੇ ਮੌਤ ਤੋਂ ਡਰਦਾ ਹੈ। ਨਾਨਕ ਆਖਦਾ ਹੈ, ਹੇ ਕਾਜ਼ੀ, ਜਦੋਂ ਮੌਤ ਸੱਦਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਤਰਿਆ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਮੌਤ ਦੇ ਡਰ ਤੋਂ ਬਚਣ ਲਈ ਰੱਬ ਦੇ ਡਰ ਵਿੱਚ ਟਿਕਿਆ ਰਹੋ। राग महला पहला अर्थों का एक सुहान दुआई दुई सुहान नाल फल कई पौके सदा बेहाल कूड़ चुराम मुठा मुर्दार कान स्वरूप रहा करतार मैं पथ की पंद न करनी की कार हम बिगड़े रूप रहा विकराल तेरा एक नाम सारे संसार में ऐ आस ते हो आधार राव मुख निंदा आखां दिन रात पर करे जो ही नीच सुनार काम क्रोध तन वस चंडाल नानक रूप रहा करतार साहि सुरत मलुकी देश हाँ ठगवाणा ठगी देश खरा सियाणा बोता पार नानक रूप रहा करतार मैं कीता ना जाता राम थोर हम क्या मुँह देखा दुख नानक मुख मेरे विचार नानक रूप रहा करतार ਸ੍ਰੀ ਰਾਗ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ ਕਰ ਚੌਥਾ। ਏਕ ਸੁਆਨ ਦੋਈ ਸੁਆਨੀ ਨਾਲ ਪਲਕੇ ਪੌਕੇ ਸਦਾ ਬਿਆਲ, ਕੂੜ ਛੁਰਾ ਮੁੱਠਾ ਮੁਰਦਾਰ, ਤਾਨਕ ਰੂਪ ਰਹਾ ਕਰਤਾਰ। ਏ ਕਰਤਾਰ, ਮੈਂ ਸਾਸੀਆਂ ਵਾਲੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕੁੱਤਾ ਲੋਭ ਹੈ, ਦੋ ਕੁੱਤੀਆਂ ਆਸਾ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਹਨ, ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਝੂਠ ਛੁਰਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਮਾਇਆ ਵਿੱਚ ਠੱਗਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਤੇ ਪਰਾਇਆ ਹੱਕ ਮੁਰਦਾਰ ਖਾਂਦਾ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਪਤ ਕੀ ਪੰਧ ਨਾ ਕਰਨੀ ਕੀ ਕਾਰ, ਹੋਂ ਬਿਗੜੇ ਰੂਪ ਰਹਾ ਬਿਖਰਾ, ਤੇਰਾ ਏਕ ਨਾਮ ਤਾਰੇ ਸੰਸਾਰ, ਮੈਂ ਇਹਾ ਆਸ ਇਹੋ ਆਧਾਰ ਰਹਾ। ਹੇ ਪਤ ਪ੍ਰਭੂ, ਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਨਸੀਹਤ ਤੇ ਤੁਰਦਾ ਹਾਂ, ਨਾ ਮੇਰੀ ਕਰਨੀ ਚੰਗੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਸਦਾ ਡਰਾਉਣੇ ਵਿਗੜੇ ਰੂਪ ਵਾਲਾ ਬਣਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਆਸ ਹੈ, ਇਹੋ ਆਸਰਾ ਹੈ ਕਿ ਤੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਪਾਰ ਲੰਘਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪਾਰ ਲੰਘਾ ਲਏਗਾ ਰਹਾਓ। ਮੁਖ ਨਿੰਦਾ ਆਖਾ ਦਿਨ ਰਾਤ, ਪਰ ਕਰ ਜੋਹੀ ਨੀਚ ਸਨਾਤ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਤਨ ਵਸੇ ਚੰਡਾਲ, ਤਾਨਕ ਰੂਪ ਰਹਾ ਕਰਤਾ। ਮੈਂ ਦਿਨੇ ਰਾਤ ਮੋਹ ਦੂਜਿਆਂ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਨੀਚ ਤੇ ਨੀਵੇਂ ਅਸਲੇ ਵਾਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹਾਂ, ਪਰਾਇਆ ਘਰ ਤੱਕਦਾ ਹਾਂ, ਮੇਰੇ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਕਾਮ ਤੇ ਕ੍ਰੋਧ ਚੰਡਾਲ ਵਸ ਰਹੇ ਹਨ। ਇਹ ਕਰਤਾਰ, ਮੈਂ ਸਾਸੀਆਂ ਵਾਲੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਤੁਰਿਆ ਫਿਰਦਾ ਹਾਂ। ਫਾਹੀ ਸੁਰਤ ਮਲੂਕੀ ਵੇਸ, ਹੋਂ ਠਗਵਾੜਾ ਠੱਗੀ ਵੇਸ, ਖਰਾ ਸਿਆਣਾ ਬਹੁਤਾ ਭਾਰ, ਤਾਨਕ ਰੂਪ ਰਹਾ ਕਰਤਾ। ਮੇਰਾ ਧਿਆਨ ਇਸ ਪਾਸੇ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਠੱਗੀ ਵਿੱਚ ਫਸਾਵਾਂ, ਪਰ ਮੈਂ ਫਕੀਰਾਂ ਵਾਲਾ
लिबास पाया होया है। मैं ठगी दा अड्डा बनया होया हाँ, देश नू ठग रहा हाँ। ज्यो ज्यो मैं बहुता सियाणा बनता हाँ, पापा दा होर भार अपने सिर उत्ते चुकदा जांदा हाँ। हे करतार, मैं सासियां वाला रूप तारी बैठा हाँ। मैं कीता ना जाता हराम खोर, हों क्या मोह देसा दुष्ट चोर। नानक नीच कहे विचार, तानक रूप रहा करता। हे करतार, मैं तेरिया दातां दी कदर नहीं पछानी। मैं पराया हक खांदा हाँ, मैं विकारी हाँ, मैं तेरा चोर हाँ। तेरे सामने मैं किस मुंह आदर होवांगा। मंद कर्मी नानक यही गल आखदा है। हे करतार, मैं ता सासी रूप विच जीवन बतीत कर रहा हाँ। राग मोहल्ला पहला था। एका सुर देते है जीव, सुर होना जीव जे ही सुर ते हा तिन राह, देखा इको आवे जाय। काहे जीव करे चतुराई, देवे देवे खिल ना पाए भाव। तेरे जीव जिया ता तोहे, हित कौ साहेब आवे रोय। जे तू साहेब आवे रोए, तू अन्ना का तेरे होए। असी बोल बिगाड़ बिगाड़ बोल, तू नगरी अंदर तोले तोल। जय करनी तै पूरी मत, करनी बाजो पतै पत। प्रणवत नानक ज्ञानी कैसा होए, आप जाने दूजे सोए। गुर प्रसाद करे विचार, तो ज्ञानी दरगाह पर परवान। श्री राग महला पहला कार चौथा। एका सुरत जेते है जी, सुरत भी होना कोई न की। जेही सुरत तेहा तिन राहो, लेखा एकुम आवो जाऊं। जितने भी जीव हन, इन्हां सबना दे अंदर एक परमात्मा दी ही बख्शी हुई सूझ कम कर रही है। परमात्मा ने कोई भी ऐसा जीव पैदा नहीं किया जिसनों सूझ तो विरवा रखिया होवे। जिहो जही सूझ प्रभु जीवन नु देंदा है, ओहो जिया जीवन रस्ता ओ फड़ लेंदा है। उसे मिली सूझ अनुसार जीव जगत विच आउंदे हन ते इत्थों चले जांदे हन। ए मर्यादा तोड़न वाला प्रभु आप ही है। काहे जी करे चतुराई, लेवे देवे तिल ना पाई रहो। हे जीव, तू अपनी चंगी सूझ अकल विखान ले क्यों चलाकी करदा है। ओ परमात्मा ही जीवा नू सूझ देंदा है, सॉरी, ओ परमात्मा ही जीवा नू सूझ देंदा भी है ते लै भी लेंदा है। रता चिर नहीं लांदा रहो। तेरे जी जिया का तोहे, कित को साहेब आवे रोए। जे जे तू साहेब आवे रोहे, तू उना का तेरे ओहे। हे मालक प्रभु, सारे जीव तेरे पैदा किते हुए हैं। सारे जीवां दा तू ही खसम है। जे जीव तैथों मिली सूझ अकल दा मान भी करन तां भी तू गुस्से नहीं आउंदा, क्योंकि आखर ए जीव सारे तेरे ही हन। हे मालक प्रभु, जे तू गुस्से विच भी आवे ता किस उत्ते आवे। तू उना दा मालक है, वो सारे तेरे ही बनाए हुए हैं। असी बोल विगाड़ विगाड़े बोल, तू नदरी अंदर तोले तोल। जय करनी तै पूरी मत, करनी बाजो कटे कट। हे प्रभु, असी जीव बड़बोले हाँ, असी तैथों मिली सूझ अकल उत्ते माण करके अनेका वारी फिक्के बोल बोल देंदे हाँ। पर तू साडे कबोला नू मेहर दी निगाह नाल परखदा है। गुरु दे दसे राह उत्ते तुर के जिस मनुख दे अंदर उच्चा आचरण बन जाता है, उसकी सूझ अकल भी गंभीर हो जाती है ते ओ बड़बोला नहीं बनता। उच्चे आचरण तो बिना मनुख दी सूझ बूझ भी नीवी ही रहती है। प्रणवत नानक ज्ञानी कैसा होए, आप पछाणे बुझे सोए। गुर प्रसाद करे विचार, सो ज्ञानी दरगह परवान। नानक बेनती करता है, असल ज्ञानवान मनुख ओ है
जो अपने असले नू पछाणदा है, जो उस परमात्मा दी ही अकल दाता समझदा है, जो गुरु दी मेहर नाल अपनी चतुराई छड़ के अकल दाते प्रभु दे गुणा दा विचार करदा है। अजिहा ज्ञानवान मनुख प्रभु दी हजूरी विच कबूल हो जांदा है। ਵਿਰਾਗ ਮਾਤਿਆ ਪਹਿਲਾ ਕਰਕੇ ਪਾ ਸੁਧਰਿਆ ਦਾਨਾ ਦੇ ਨਾਮ ਮੈਂ ਮਛਲੀ ਕਹਿ ਕੇ ਅਗਲਾ ਜੈ ਜੈ ਦੇ ਥਾਂ ਕਰ ਤੂੰ ਤੂੰ ਹੈ ਤੁਝ ਤੇ ਨਿਸਤੀ ਤੂੰ ਮਰਾ ਨਾ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਜਾਲੀ ਨਾ ਦੁਖ ਲਾਗੈ ਤਾਂ ਤੁਝੈ ਸਮਾਲੀ ਰਹਾ ਤੂੰ ਪਰ ਖੂਬ ਜਾਣਿਆ ਮੈਂ ਦੂਰ ਜੋ ਕੁਛ ਕਰੀ ਤੋ ਤੇਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਤੂੰ ਦੇਖੇ ਹਾਂ ਮੁਖ ਪਰ ਪਾਉ ਤੇਰੇ ਕਾਮਨਾ ਨਾ ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਜੇ ਤਾ ਦੇਹੇ ਤੇ ਤਾ ਹਾਂ ਖਾਉ ਬਿਆਦਰ ਨਾਹੀ ਪਿਆਦਰ ਜਾਉ ਨਾਨਕ ਏਕ ਕਰੇ ਅਰਦਾਸ ਜਿਉ ਕਿੰਤਰ ਤੇਰੇ ਪਾਸ ਆਪੇ ਨੇੜੇ ਦੂਰ ਆਪੇ ਮੰਜਰਿਆਨੋ ਆਪੇ ਵੇਖੇ ਸੁਣੇ ਆਪੇ ਹੀ ਕਰੇ ਜਹਾਨੋ ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਨਾਨਕਾ ਹੁਕਮ ਕੋਈ ਕਰਵਾਨੋ। ਸ੍ਰੀ ਰਾਗ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ ਕਰ ਚੌਥਾ। ਤੂੰ ਦਰਿਆਓ ਦਾਨਾ ਬੀਨਾ, ਮੈਂ ਮਛਲੀ ਕੈਸੇ ਅੰਤ ਲਹਾ। ਐਸੀ ਆਹੋ ਸ੍ਰੀ ਰਾਗ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ ਕਰ ਚੌਥਾ। ਤੂੰ ਦਰਿਆਓ ਦਾਨਾ ਬੀਨਾ, ਮੈਂ ਮਛਲੀ ਕੈਸੇ ਅੰਤ ਲਹਾ। ਜੈ ਜੈ ਦੇਖਾ ਤੈ ਤੈ ਤੂੰ ਹੈ, ਤੁਝ ਤੇ ਨਿਕਸੀ ਫੂਟ ਮਰਾਂ। ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਤੂੰ ਇੱਕ ਦਰਿਆ ਸਮਾਨ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਮੱਛੀ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਅਖੀਰਲਾ ਬੰਨਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਸਕਦੀ, ਮੇਰੀ ਹਾਲਤ ਤੂੰ ਹੀ ਬਣਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੀ ਨਿਤ ਦੇਖਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਮੱਛੀ ਤੋਂ ਦਰਿਆ ਵਿੱਚ ਜਿੱਧਰ ਵੇਖਦੀ ਹਾਂ, ਉੱਧਰ ਉੱਧਰ ਤੂੰ ਦਰਿਆ ਹੀ ਦਰਿਆ ਹੈ। ਜੇ ਮੈਂ ਤੈਂ ਦਰਿਆ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਜਾਵਾਂ ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੜਪ ਮਰਦੀ ਹਾਂ, ਮੇਰਾ ਜੀਵਨ ਤੇਰੇ ਆਸਰੇ ਹੈ। ਨਾ ਜਾਣਾ ਮੇਉ ਨਾ ਜਾਣਾ ਜਾਲੀ, ਜਾਂ ਦੁੱਖ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਤੁਝੇ ਸੰਭਾਲੀ ਰਹਾਓ। ਹੇ ਦਰਿਆ ਪ੍ਰਭੂ ਤੈਥੋਂ ਵਿਛੋੜਨ ਵਾਲੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਮਾਛੀ ਦੀ ਸਮਝ ਹੈ, ਨਾ ਹੀ ਉਸਦੇ ਜਾਲ ਦੀ। ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਮੇਰੇ ਵੱਸ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਤੈਥੋਂ ਵਿਛੋੜਨਾ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਆਤਮਕ ਦੁੱਖ ਵਿਆਪਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਹੀ ਯਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਰਹਾਓ ਤੂੰ ਭਰਪੂਰ ਜਾਣਿਆ ਮੈਂ ਦੂਰ, ਜੋ ਕਛ ਕਰੀ ਸੋ ਤੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ। ਤੂੰ ਦੇਖੇ ਹਉ ਮੁਖਰ ਪਾਓ, ਤੇਰੇ ਕੰਮ ਨਾ ਤੇਰੇ ਨਾਇ। ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ ਤੂੰ ਇਸ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਹਰ ਥਾਂ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਤੇ ਦੂਰ ਵਸਤਾ ਸਮਝਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਅਸਲ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕੁਝ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਉਹ ਤੇਰੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਤੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਵੇਖਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੀਤੇ ਕੰਮਾਂ ਤੋਂ ਮੁੱਕਰ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਨਾ ਉਸ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਲੱਗਦਾ ਹਾਂ ਜੋ ਤੈਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਵੇ, ਨਾ ਹੀ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਜੁੜਦਾ ਹਾਂ। ਜੇਤਾ ਦੇ ਤੇਤਾ ਹੋ ਖਾਓ ਬਿਆਦਰ ਬਿਆਦ ਹੈ। Oyster card. Do you have an Oyster card? Sorry? Do you have an Oyster card? Oyster card on the broad chapea. Jeta de teta ho khao, vyadar nahi kaidar jao, nanak ek kahe ardaas, jiyo pinsap tere paas. Hey Prabhu, jo kuch mainu denda hai, main ohi khanda haan. Koi hor darwaza nahi hai, jithe main jaavam, te ਸਵਾਲੀ ਬਣਾ। ਨਾਨਕ ਸਿਰਫ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿੰਦ ਤੇਰੀ ਹੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਹ ਸਰੀਰ ਤੇਰਾ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਤੇਰੇ ਹੀ ਆਸਰੇ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਆਪੇ ਨੇੜੇ ਦੂਰ ਆਪੇ ਹੀ ਆਪੇ ਮੰਜ ਮਿਆਨ ਮਿਆਨੋ, ਆਪੇ ਵੇਖੇ ਸੁਣੇ ਆਪੇ ਹੀ ਕੁਦਰਤ ਕਰੇ ਜਹਾਨੋ। ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੇ ਨਾਨਕਾ ਹੁਕਮ ਸੋਈ ਪਰਵਾ। ਮੈਂ 1 ਮਿੰਟ ਆਈ ਭਾਜੀ।
गुजराग महला पहला का चौथा सीता कहा कर मनमान देवन हारि जय हरदान आवे दे ना दे सोए सीते के क्या होए। दुनिया के पदार्थां दी बन आपत दाता प्रभु दे अपन हाथ विचार प्रभु दा पैदा कीता होकर जीव अपने मन विच माया दा की माण कर सकता है। उसकी मर्जी है कि धन पदार्थ देवे जाना देवे पैदा कीते जीव दिखाया कुछ नहीं बन सकता। आपे सत्कार चेता अंदा कच्चा कट निका चिराओ परमात्मा आप सदा स्थिर रहन वाला है। उसनों सदा स्थिर रहन वाला अपना नाम ही संभाला है पर ज्ञानहीन जीव माया की मलकियत के कारण होता है सदा होता ही क्या रहता है। प्रभु होता पसंद नहीं आ सकता रहा जा कर रुख बिरख आराओ जे भी तार चते हा तिन नाओ फुल पाओ फल लिख्या पाए आप भी जाते ही खाए। वाहेगुरु जी, मैं पढ़ती हूँ जी। वाहेगुरु जी, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतह। जिस परमात्मा दे पैदा कीते हुए यह रुख बिरख हन, वो ही इन्हां नूं सजावट देंदा है। इहो जिहा रुखां दा असला है, तिहो जिहा उहनां दा नाम पै जांदा है, उहो जिहे उहनां नूं फुल फल पैंदे हन। इसे तर्हां जिहो जिही भावना दा फुल किसे मनुख दे अंदर है, उसे अनुसार उसनूं जीवन फल लगता है, उसका जीवन बनता है। हरेक मनुख जो कुछ आप बीजता है आप ही खाता है। जिहो जिहे कर्म करता है वैसा ही उसका जीवन उसरदा है। कच्ची कंध कच्चा विचराज कृपा साध नानक आणे आवे रास विनावे नाही सा वास। जिस मनुख दे अंदर अनजान मन जीवन और सारीपन वाला राज कारीगर है, उस दी जीवन उसारी दी कंध भी कच्ची कमजोर ही बनती है। उस दी अकल भी फिकी ते उसका सारा जीवन भी फिका बेरसा ही रहंदा है। पर जीव दे की वास, हे नानक, जे प्रभु आप जीव दे जीवन नु सुधारे ता ही सुधरदा है, नहीं ता प्रभु दे नाम तो वांझे रह के उस दी हजूरी विच आदर नहीं मिलदा। श्री राग मोहल्ला पहला पार पंजवा अचल चलाई ना चले ना पाव पटारा पर सक जो साहेब राखे त्यों रहे इस लोगी का जीव अचल रहे। माया, जिस नु कोई शरण दा जतन करे तां छली नहीं जांदी, जिस नु किसे दी कटार कोई जख्म नहीं कर सकदी, जिस नु कोई मार मुका नहीं सकदा, हे अग्गे लोभी जीव दा मन डोल जांदा है। मालक प्रभु दी रजा इसे तरह दी ही है, भाव जगत विच निजम ही ए है कि जिथे नाम नहीं उथे मन माया अग्गे डोल जांदा है। बिन तेल दीवा पीते रहाओ सिमरन दे तेल तो बिना आत्मक जीवन दा दीवा किवें टहकदा रह सके रहा। पोथी पुराण कमाइए भक्ति सच गुजर आए जलाइए। सच भोजन आन जलाइए, धर्म पुस्तकां अनुसार जीवन बनाइए, ए होवे तेल। परमात्मा दा डर ए शरीर दीवे विच
ਵੱਟੀ ਪਾ ਦੇਈਏ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਡੂੰਘੀ ਸਾਂਝ, ਇਹ ਅੱਗ ਲਿਆ ਕੇ ਬਾਲੀਏ। ਦੀਵਾ ਮਿਲਾ ਪਰ ਚਾਨਣ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਮਿਲਾ ਰਹਾਉ। ਇਹ ਨਾਮ ਤੇਲ ਹੀ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਨਾਮ ਤੇਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਹੀ ਇਹ ਜੀਵਨ ਦਾ ਦੀਵਾ ਟਹਿਕਦਾ ਹੈ। ਹੇ ਭਾਈ, ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਚਾਨਣ ਕਰ, ਤਦੋਂ ਹੀ ਮਾਲਕ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਦਰਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਰਹਾਉ ਕੀਰਤਨ ਲਾਗੇ ਬਾਣੀਆ ਸੁਖ ਹੋਵੇ ਸੇਵਕ ਮਾਣੀਆ ਸਭ ਦੁਨੀਆ ਆਪ ਜਾਣਿਆ। ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਇਸ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਅਸਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਨਾਲ, ਸਿਮਰਨ ਕਰਨ ਨਾਲ ਉਸ ਨੂੰ ਆਤਮਿਕ ਆਨੰਦ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਜਗਤ ਉਸ ਨੂੰ ਨਾਸਵੰਤ ਦਿਸਦਾ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਸੇ ਉਪਮਾਈਐ ਤਾਂ ਦਰਗਾਹ ਦਰਸ਼ਨ ਪਾਈਐ ਕਹੁ ਨਾਨਕ ਬਾਹਾ ਲੁਡਾਈਐ। ਹੇ ਭਾਈ, ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤਦੋਂ ਹੀ ਉਸ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਬੈਠਣ ਨੂੰ ਥਾਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਆਖ ਸਿਮਰਨ ਦੀ ਬਰਕਤ ਨਾਲ ਬੇਫਿਕਰ ਹੋ ਜਾਈਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਚਿੰਤਾ ਸੋਗ ਨਹੀਂ ਵਿਆਪਦਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ੍ਰੀ ਰਾਗ ਮਹੱਲਾ ਤੀਸਰਾ ਤੀਜਾ ਪਾਠਸ਼ਾਲਾ ਏਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਬੀਬੀ ਭੈਣ ਜੀ ਪਲੀਜ਼ ਕੰਟੀਨਿਊ। ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰ ਸੇ ਵੀ ਆਸਾ ਜਿਸ ਮਨ ਕੀ ਪਾਏ ਸਤਿਗੁਰ ਮਨ ਕਾਮਨਾ ਤੀਰਤ ਹੈ ਜਿਸ ਮਨ ਦੇ ਜਾਏ ਮਨ ਚਿੰਦਿਆ ਵਰ ਪਾਵਣਾ ਜੋ ਇੱਛਾ ਸੋ ਫਲ ਪਾਏ ਨਾਮ ਧਿਆਏ ਨਾਮ ਮੰਗੀਏ ਨਾਮ ਜਪ ਸਹਿਜ ਸਮਾਏ। ਮੈਂ ਇਕਾਗ ਮਨ ਹੋ ਕੇ ਇਕਾਗ ਚਿਤ ਹੋ ਕੇ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਲੈਂਦਾ ਹਾਂ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਨ ਦੀਆਂ ਇੱਛਾ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਤੀਰਥ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਸਮਝ ਉਸ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਆਪ ਸਮਝਾਏ। ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਨ ਇੱਛਤ ਮੰਗ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮਨੁੱਖ ਜੋ ਇੱਛਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹੀ ਫਲ ਹਾਸਲ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਸਿਮਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੇ ਗੁਰੂ ਪਾਸੋਂ ਨਾਮ ਹੀ ਮੰਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਜੁੜਿਆ ਮਨੁੱਖ ਆਤਮਿਕ ਸਦੋਲਤਾਂ ਵਿੱਚ ਉੱਠ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮਨ ਮੇਰੇ ਹਰ ਚਾਕ ਚਿਤ ਜਾਏ ਜਿਨ ਚਾਕਿਆ ਸਹਿਜੇ ਸਮਾਏ ਰਹਾਉ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਮਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਸਵਾਦ ਚੱਖ, ਤੇਰੀ ਮਾਇਆ ਵਾਲੀ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਪੈ ਕੇ ਹਰ ਰਸ ਚੱਖਿਆ ਉਹ ਆਤਮਕ ਅਡੋਲਤਾ ਵਿੱਚ ਟਿਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਰਹਾਉ ਜਿਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਨਾਮ ਨਿਧਾਨ ਅੰਤਰ ਹਰ ਰਸ ਰਵ ਰਿਆ ਝੂਠਾ ਮਨ ਅਭਿਮਾਨ ਹਿਰਦੇ ਕਮਲ ਪਵਿੱਤਰਾ ਲਾਗਾ ਸਹਿਣ ਧਿਆਨ ਮਨ ਨਿਰਮਲ ਹਰ ਰਵ ਰਿਆ ਪਾਇਆ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਲਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਪਦਾਰਥਾਂ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਮ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਰਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਰਸ ਰਚ ਗਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚੋਂ ਅਹੰਕਾਰ ਦੂਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਦਾ ਕੌਲ ਫੁੱਲ ਖਿੜ ਪਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਰਤ ਆਤਮਕ ਅਡੋਲਤਾ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਮਨ ਹਰ ਵੇਲੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਆਦਰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵਨ ਆਪਣਾ ਤੇ ਵਿਖੇ ਸੰਸਾਰ ਹਉ ਮੈਂ ਮਮਤਾ ਮਾਰ ਕਿਆ ਹਰ ਰਾਖਿਆ ਉਤਾਰ ਹਉ ਤਿਨ ਕੇ ਬਲਿਹਾਰਣ ਜਿਨ ਨਾਮ ਹੈ ਤੇ ਸੁਖੀ ਤਹੁ ਜਿਨ ਨਾਮ ਅਫਟ ਅਪਾਰ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪਰ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੰਦੇ ਵਿਰਲੇ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਪਿਆਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਲੈਂਦੇ ਹਨ, ਜਿਹੜੇ ਹਉਮੈ ਨੂੰ ਤੇ ਮਲਕੀਅਤ ਦੀ ਲਾਲਸਾ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਟਿਕਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪ੍ਰੇਮ ਬਣਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਉਹੀ ਬੰਦੇ ਸਦਾ ਸੁਖੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਕਦੇ ਨਾ ਮੁੱਕਣ ਵਾਲਾ ਬੇਅੰਤ ਨਾਮ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਹੈ। ਗੁਰ ਮਿਲੀਏ ਨਾ ਕੇ ਮੋਹ ਪਿਆਰ ਪੜ ਕੇ ਮਨ ਰਵ ਰਿਆ ਪਰ ਹੀ ਮਾ
जिन्ना हर पासा दे आया हाँ तिल बलहारे जात नानक नदरी पाई सतनाम गुरसाथ। जे गुर मिल पाए तां परमात्मा दा नाम प्राप्त हो जाता है। नाम दी बरकत नाल माया दा मोह दूर हो जाता है, माया दी तृष्णा मुक जाती है। मनुख दा मन परमात्मा दी याद नाल इक टिक इक मिक होया रहिंदा है। दुनिया दी किरत कार करदा होया ही माया वलों उपराम रहिंदा है। मैं उन्हां बंदियां तों वाणने जांदा हां जिन्हां नूं परमात्मा दे नाम दा स्वाद आ गया है। हे नानक, परमात्मा दी मेहर दी नजर नाल ही परमात्मा दा सदा थिर रहण वाला ते सारे गुणां दा खजाना नाम प्राप्त हुंदा है। श्री राग महला तीजा बहु एक कर फरमाइए मन हृदय कपट कमाए हर का महल मकान मर विद्या मांग समाए। बहुते धार्मिक पहरावे पहन के दूजियां नूं ठगन लई अपने मन विच हिरदे विच खोट कमा के आप ही पटकना विच पै जाईदा है। जेड़ा मनुख ए दिखावा ठगी करदा है वो परमात्मा दी हजूरी प्राप्त नहीं कर सकदा। वो सगों आत्मक मौत सहेड़ के ठगी आदिक विकारां दे गंध विच फसिया रहिंदा है। मन रे ग्रह ही माहे उदास सत संजम कर तो करा गुरमत कोई परदास रहाओ। हे मेरे मन, गृहस्थ विच रहिंदा होया ही माया दे मोह वलों निर्लेप रहो। पर जिस मनुख दे हिरदे विच गुरु दी शरण पै के सूझ पैदा हुंदी है वो मनुख ही सदा थिर प्रभु नाल सिमरन दी कमाई करदा है ते विकारा वलों संकोच करदा है। इस वास्ते हे मन, गुरु दी शरण पै के एक करण योग कम करण दी जांच सीख रहा गुरु के शब्द मंदिर हूं। मुकट पाए हर का नाम ते आइए सत्संगत मेरे मिलाए। जिस मनुख ने गुरु के शब्द विच जुड़ के अपने मन नु वस विच कर लिया है वो गृहस्थ विच रहिंदिया ही उच्ची आत्मक अवस्था हासिल कर लेंदा है, विकारा तो खलासी पा लेंदा है। ए इस वास्ते हे मन, साध संगत दे इकट्ठ विच मिल के परमात्मा दा नाम सिमरना चाहिदा है। ये लख स्त्रियां पुरुष नवखंड राज कुमाए बिन सद्गुरु सुख न पावाई फिर जो नहीं पाए। हे भाई, जे तू काम वासना पूरी करन लई लख स्त्रियां भी भोग लें, जे तू सारी धरती दा राज भी कर लें, तां भी सतगुरु दी शरण तो बिना आत्मक सुख नहीं लग सकेगा, सगो मुड़ मुड़ जूना विच प्यार रहेगा। पर हार कंठ जिन करया गुर चरण सितलाए तिन्ना तिथिन विधि सिर फिर उन्ना तिल ना समाए। बिना मनुखां दे गुरु दे चरणा विच चित जोड़ के परमात्मा दे नाम सिमरन दा हार अपने गल विच पहन लिया है, खरामती ताकत उन्हां दे पिछे पिछे तुरी फिरदी है, पर उन्हां नूं उसका रत्ता भी लालच नहीं हुंदा। जो प्रभावे सो थिए पर न करना जाए जन नानक नाम लै हर पर असां जीवां दे की वस, हे प्रभु, जो कुछ तैनूं चंगा लगदा है उही हुंदा है। तेरी मर्जी तो लंबे होर कुछ कीता नहीं जा सकदा। हे हरि, मैनू अपना नाम बख्श ताकि आत्मक अडोलता विच टिक के तेरे प्रेम विच जुड़ के तेरा दास नानक तेरा नाम सिमर के आत्म जीवन प्राप्त कर सके। नंबर 27 श्री राग महला तीजा पर पहला जिस ही की सरकार है तिस ही का सिंह कोय गुरमुख पार कमावणी सच पट प्रगट होए अंतर जिस क्या सच वसै सच सच्ची सोए सच मिले से अन्ना रुख ले तिन निज कर वासा होए। जिस देश विच जिस भाषा दी हुकूमत होवे
उस देश दा हरेक जीव उसे बादशाह दा होके रहंदा है। इसे तरह जे गुरु दे सन्मुख होके कार कीती जाए तां सदा स्थिर रहण वाला प्रभु हृदय विच प्रगट हो जांदा है। ते गुरु दे सन्मुख होके इस जिस मनुख दे हृदय विच सदा स्थिर प्रभु प्रगट हो जाए वो सदा स्थिर प्रभु दा रूप हो जांदा है ते वो सदा स्थिर शोभा पांदा है। जेड़े बंदे सदा स्थिर प्रभु विच जुड़े रहंदे हन ओ उस तो मुड़ कदे विछड़दे नहीं। उन्हां दा निवास सदा अपने अंतर आत्मे विच रहंदा है। मेरे राम में हर करना कोई सदगुण सत्संग निर्मला शब्द मिलावा होए साव। हे मेरे राम, प्रभु तो बिना मेरा होर कोई आसरा नहीं है। हे भाई, उस प्रभु दे नाल मिलाप उस गुरु दे शब्द विच जुड़िया ही हो सकता है जो पवित्र स्वरूप है ते जो सदा थिर प्रभु दा रूप है। रहाओ शब्द मिले सो मिल रहे, जिस ना अकेले मिलाए, दूजे भाई को ना मिला, किधर आवे जाए, सब में एक वतदा एक और आत्माए, जित नाम आप दयाल होए, सो गुरमुख नाम समाए। जेड़ा मनुख गुरु दे शब्द विच जुड़ता है ओ प्रभु चरणा विच जुड़िया रहंदा है। पर ओही मनुख मिलता है जिसनों परमात्मा आप ही अपने चरणा विच मिलांदा है। प्रभु नु विसार के किसे होर माया आदिक दे प्यार विच रिहा कोई मनुख परमात्मा नु नहीं मिल सकता। ओ ता मुड़ मुड़ जमदा मरदा रहंदा है। भावे सब जीवां विच परमात्मा ही वसता है ते हर थां परमात्मा ही मौजूद है, फिर भी ओही मनुख गुरु दे सन्मुख होके उस दे नाम विच लीन हुंदा है जिस उत्ते प्रभु आप दयावान होवे। पर पंडित बात विचार मत बुझ कवि न बुझाई अंतर लो विकार, लख चौरासी परम देव परम होए पुआर, पूरब लिखिया कमावना हुए नन्हे तन पंडित जोशी लोग शास्त्र पढ़ पढ़ के निरिया बैसा दा ही विचार करते हैं। इस तरह उन्हां दी मत उन्हां दी अकल कुराहे पै जाती है। वो जीवन दे सही रस्ते नू नहीं समझते। उन्हां दे अंदर लोभ दा विकार प्रबल हो हुंदा है। वो माया पिछे पटक पटक के लोभ लहर विच खुआर होके 84 लख जूना दे गेड़ विच पटकदे रहंदे हन। पर उन्हां दे भी की वस, परबले जीवन विच कीते कर्मां दे उखरे संस्कारां अनुसार ही कमाई करीदी है। कोई अपने उद्यम नाल उन्हां संस्कारां नूं मिटा नहीं सकदा। सतगुरु की सेवा खड़ी जिसकी आप गवाए, शब्द मिले तब हर मिला सेवा पवे सब पाए, पारस पर किया पारस होए ज्योति ज्योत समाए, जिनको पूरब लिखिया तिन सतगुरु मिलिया आए। ये संस्कार मिटते हन गुरु दी शरण पिया, पर गुरु दी दसी सेवा बड़ी औखी है। आपा भाव गवा के सिर देना पैंदा है। जदों कोई जीव गुरु दे शब्द विच जुड़दे हन तां उन्हां नूं परमात्मा मिल पैंदा है। उन्हां दी सेवा कबूल हो जांदी है। पारस नूं मिलिया पारस ही हो जाईदा है। गुरु दी सहायता नाल परमात्मा दी जोत विच मनुख दी जोत मिल जाती है। पर गुरु भी उन्हां नूं ही मिलता है जिन्हां दे भागां विच तुरों बख्शिश दा लेख लिखिया होया होवे। मन को पाप तिखा मत भर, मत जो करे पुकार, लख चौरासी दिन फिर संसार दे आधार, निरपौ सदा दयाल है सबना सबना सार, नानक गुरु की पाए मोख द्वार। हे मेरे मन, हर वेले तृष्णा दे अधीन ना टिकिया रहो ते गिले गुजारी ना करदा रहो। जिस परमात्मा ने 84 लख जून पैदा कीती है वो हरेक जीवन नु रोजी दा आसरा भी देंदा है। वो प्रभु जिस नु किसे दा डर नहीं ते जो दया दा
ਸੋਮਾ ਹੈ, ਸਭ ਜੀਵਾਂ ਦੀ ਸੰਭਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਪਿਆ ਇਹ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਬੰਧਨਾਂ ਤੋਂ ਖਲਾਸੀ ਦਾ ਰਾਹ ਲੱਭਦਾ ਹੈ। ਸ੍ਰੀ ਰਾਗ ਮਹਲਾ ਤੀਜਾ ਜਿਨ ਸੁਣ ਕੈ ਕੰਨਿਆ ਤਿਸ ਜੀ ਘਰ ਵਾਸ ਗੁਰਮਤਿ ਚਲਾਏ ਸਚ ਪਰ ਪਾਇਆ ਗੁਰਤਾਰ ਸਬਦ ਰਤੇ ਤੇ ਨਿਰਮਲੇ ਆਉ ਸਦ ਬਲਿਹਾਰੇ ਜਾਤ ਹਿਰਦੇ ਜੀ ਕੈ ਹਮਤਾ ਤਿਸ ਪਟ ਹੈ ਪਰਗਾਸ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਨੁੱਖਾਂ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣ ਕੇ ਮੰਨ ਲਿਆ ਹੈ, ਭਾਵ ਆਪਣੇ ਮਨ ਨੂੰ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਵਿੱਚ ਗਿਜਾ ਲਿਆ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣੇ ਅੰਤਰ ਆਤਮੇ ਨਿਵਾਸ ਬਣਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਭਾਵ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਨ ਬਾਹਰ ਭਟਕਣੋਂ ਹਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਅਨੁਸਾਰ ਸਦਾ ਸਥਿਰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਕਰਕੇ ਉਹ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਲੱਭ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਰੰਗੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਪਵਿੱਤਰ ਆਚਰਣ ਵਾਲੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਦਾ ਸਦਕੇ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆ ਵਸਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਸ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਨਣ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਭਾਵ ਸਹੀ ਜੀਵਨ ਜਿਉਣ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੂਝ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮਨ ਮੇਰੇ ਹਰ ਹਰ ਨਿਰਮਲ ਧਿਆਏ ਤੁਰਮਤਿ ਜਿਨ ਕੋ ਲਿਖਿਆ ਤੇ ਗੁਰਮੁਖ ਹਿਰਦੇ ਮਿਲਾਏ ਰਹਾਉ। हे मेरे मन, पवित्र हर नाम सिमर तुरो परमात्मा दी हजूरी विचों जिन्हां बंदियां नूं अपने मत्थे उत्ते सिमरन दा लेख लिखिया मिल जांदा है, ओ गुरु दी शरण पै के परमात्मा दी याद विच सुरत जोड़ी रखदे हन। रहाओ ਹਰ ਸੰਤ ਦੇਖੈ ਨਜ਼ਰ ਕਰ ਨਿਕਟ ਵਸੈ ਭਰਪੂਰ ਮਤ ਜਿਨ ਪਛਾਣਿਆ ਤੇ ਦੇਖੇ ਸਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਜਿਨ ਗੁਣ ਤਿੰਨ ਸਤ ਮਨ ਵਸੈ ਔਗੁਣ ਮੰਤਿਆ ਦੂਰ ਮਨਮੁਖ ਗੁਣ ਤੈ ਬਾਹਰੇ ਬਿਨ ਮਨੈ ਮਰਦੇ। हे प्रभु दे संत जनों, ध्यान नाल वेखो, परमात्मा हर थां व्यापक हरेक दे नेड़े वसदा है। जिन्हां बंदिया ने गुरु दी मत लै के उस नूं भरपूर वसदा पछाण लिया है, ओ उस नूं सदा अपने अंग संग वेखते हन। जिन्हां मनुखां ने गुण ग्रहण कर ले हन, परमात्मा उन्हां दे मन विच सदा वसदा है, पर जिन्हां ने औगुण विहाजे हुए हन, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਦੂਰ ਵਸਦਾ ਜਾਪਦਾ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਰਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਗੁਣਾਂ ਤੋਂ ਸੱਖਣੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ। ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਮਾਇਆ ਦੇ ਝੋੜਿਆਂ ਵਿੱਚ ਚਰ ਚਰ ਕੇ ਆਤਮਕ ਮੌਤ ਸਹੇੜ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਜਿਨ ਸ਼ਬਦ ਗੁਣ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਧਿਆਇਆ ਹਰਿ ਹੋਇ ਜਿਨ ਭਗਤੀ ਰਤਿਆ ਮਨ ਤਨ ਹੋਇ ਕੂੜਾ ਰੰਗ ਕੁਕਾ ਦਿਨ ਜਾਏ ਦੁਖ ਰੋਇ ਜਿਤ ਅੰਦਰ ਨਾਮ ਪ੍ਰਗਟ ਹੈ ਔਰ ਸਦਾ ਸਦਾ ਫਿਰ ਹੋਇ। ਮਧਵਨ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਫੋਨ ਆਂਸਰ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ, ਸੋਰੀ। ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਨੁੱਖਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਰਾਹੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣ ਕੇ ਮੰਨ ਲਿਆ ਹੈ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਆਪ ਜਗਾ ਲਿਆ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਉਸ ਹਰੀ ਨੂੰ ਹਰ ਵੇਲੇ ਸਿਮਰਿਆ ਹੈ। ਹਰ ਵੇਲੇ ਪ੍ਰਭੂ ਭਗਤੀ ਵਿੱਚ ਰੰਗੇ ਹੋਏ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਮਨ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਰੀਰ ਵੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕੁਸੰਦੇ ਦਾ ਰੰਗ ਖੇਤੀ ਨਾਸ ਹੋ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਹ ਨਾਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਇਆ ਦਾ ਸਾਥ ਵੀ 4 ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਥ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਮੋਹ ਵਿੱਚ ਫਸਿਆ ਮਨੁੱਖ ਵਿਛੋੜੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਦੁੱਖੀ ਹੋ ਕੇ ਰੋਲਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਰੂਪ ਚਾਨਣ ਹੈ ਉਹ ਸਦਾ ਅਡੋਲ ਚਿੱਤ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਨੰਬਰ 28 ਇਹ ਜਨਮ ਪਦਾਰਥ ਪਾਏ ਕਿਆ ਹਰ ਨਾਮ ਨਾ ਚੇਤੇ ਲਿਵਲਾਏ ਪਗ ਕਿਸੀਏ ਰਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਆਗੇ ਸਭ ਨ ਪਾਏ ਉਹ ਵੇਲਾ ਹੱਥ ਨਾ ਆਵਾਏ ਅੰਤ ਗਿਆ ਪਛਤਾਏ ਜਿਸ ਨਦਰ ਕਰੇ ਤੋ ਉਭਰੇ ਹਰ ਚੇਤੇ ਲਿਵਲਾਏ। ਇਹ ਕੀਮਤੀ ਮਨੁੱਖਾਂ ਮੁੱਖਾ ਜਨਮ ਹਾਸਲ ਕਰਕੇ ਮੂਰਖ ਮਨੁੱਖ ਸੁਰਤ ਜੋੜ ਕੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਸਿਮਰਦਾ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਪੈਰ ਕਿਲਕ ਗਿਆ, ਜਦੋਂ ਸਰੀਰ ਢਹਿ ਪਿਆ, ਇੱਥੇ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਟਿਕਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕੇਗਾ।
नाम तो सखणे रहण करके अगा दरगाह विच भी मिल नहीं सकता। आखिर मूर्ख जीव पछतांदा जांदा है। जिस मनुख उत्ते परमात्मा मेहर दी नजर करता है, ओ परमात्मा दे चरणा विच सुरत जोड़ के माया कुसुंबे दे मोह तो बच जांदा है। देखा देखी सब करे मन भूल न पाए, जिन गुरमुख हृदय सुधरा ते पै तुम खाए। हर गुण गावे हर नित पढ़े, हर गुण गाए तुम्हारे। नानक किनकी बाणी सदा सच है, जिन नाम रहे लिवलाए। अपनी मन के पिछे तुरन वाला मनुख सब कुछ विखावे दी खातर करता है। उसनु सही जीवन जीवन दी समझ नहीं आती। पर गुरु दे सन्मुख हो के जिन्हां मनुखां दा हिरदा पवित्र हो जाता है, उन्हां दी काल कमाई प्रभु दे दर ते काबुल हो जाती है। ओ मनुख हरि दे गुण गा के हरि दे चरणा विच लीन हो के नित हरि दे गुण गांदे हन ते पढ़ते हन। हे नानक, जेड़े मनुख प्रभ दे नाम विच सुरत जोड़ी रखते हन, सदा थिर प्रभु दी सिफ सलाह दी उन्हां दी जीव ते सदा चढ़ी जांदी है। श्री राग महला तीजा, जिन एक मन नाम से आया, गुरुमति विचार तिनके मुखर पुजले चित चित दरबार। वही अमृत जीवे सदा सदा सच नाम दियार। जिन्हां मनुखां ने गुर दी मत दी राही परमात्मा दे नाम नू अपने सोच मंडल विच टिका के नाम नू एकाग्र मन नाल सिमरिया है, उस सदा थिर रहन वाले प्रभु दे दरबार विच वो सदा सुरखरू हुंदे हन। ओह मनुख सदा थिर प्रभु दे नाम विच प्यार दी राही सदा आत्मक जीवन देन वाला नाम जल पीते हन। पाए रे गुरमुख सदा पद होए, हर हर सदा चलाइए, मरहौ में कंडे सोए रहाओ। हे भाई, गुरु दी शरण पिया सदा इज्जत मिलती है। गुरु दी शरण पै के परमात्मा दा नाम सदा सिमरना चाहिदा है। गुरु मनुख दे मन विचों होमी दी मैल धो के कर देंदा है। रहाओ। मनमुख नाम न जानाए, बिन नावे पत जाए, संदेशा न पायो लागे जुगे पाए। विस्ता के कीड़े पवे विस्त विस्ता, से विस्ता माहं समाए। अपने मन दे पिछे तुरन वाले बंदे परमात्मा दे नाम नाल सांझ नहीं पांदे। नाम तो बिना उन्हां दी इज्जत चली जांदी है, उन्हां नूं सतगुरु दे शब्द दा आनंद नहीं आंदा। इस वास्ते ओ प्रभु नूं विसार के किसे होर प्यार विच मस्त रहंदे हन। ओ बंदे विकारां दे गंध विच लीन रह के गंध दे कीड़ियां वांग विकारां दे गंध विच ही पहे रहंदे हन। इनका जन्म सफल है, जो चले सदगुर पाए। कुल उदारे अपना तन जड़ माए, हर हर नाम त्याया, जिस नाम कृपा करे जाए। जेड़े मनुख गुरु दे प्रेम विच जीवन बतीत करते हन, उन्हां दा जीवन कामयाब हो जाता है। वो अपना सारा खानदान ही विकारां तो बचा लेते हन। उन्हां दी जम्मन वाली मां सोभा खटदी है। इस वास्ते हे भाई, परमात्मा दा नाम सिमरना चाहिदा है। पर ओही मनुख नाम सिमरदा है जिस उत्ते परमात्मा अपनी रजा अनुसार मेहर करता है। जिन गुरमुख नाम से आया, विचों आस दुआए। कोई अंदरों बाहरों निर्मले सच्चे सच समाए। नानक आए से परवान है, जिन गुरमति हर से आए। जिन्हां बंदियां ने गुरु दी शरण पै के अपने अंदरों आपा भाव दूर करके परमात्मा दा नाम सिमरिया है, ओ बंदे सदा थिर प्रभु विच लीन हो के उसका रूप बन के अंदरों बाहरों पवित्र हो जाते हैं। भाव उन्हां दा आत्मिक जीवन पवित्र हो जाता है ते ओ खलकत नाल भी वर्तन विहार सुचज्जा करते हैं। हे नानक, जगत विच आए जम्मे ओही बंदे कबूल हैं
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮੱਤ ਲੈ ਕੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰਿਆ ਹੈ। श्री राग मुहल्ला तीजा हर पर तन रात है व्यापार हर नाम सलाहन सदा सदा वकर हर नाम अगार गुरपुरे हर नाम जरड़ाया हर पग का भंडार। ਦੀ ਭਗਤੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦਿਆਂ ਪਾਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਧਨ ਹੈ, ਨਾਮ ਹੀ ਸਰਮਾਇਆ ਹੈ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਲੈ ਕੇ ਨਾਮ ਦਾ ਹੀ ਵਰਜ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਭਗਤ ਜਨ ਸਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਵੱਖਰ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਆਸਰਾ ਹੈ। ਪੂਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਪੱਕਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਪਾਸ ਅਮੁੱਕ ਖਜ਼ਾਨਾ ਹੈ। भाई रे इस मन को समझाए ए मन आलस क्या करे गुरमुख नाम से आए रहाओ। हे भाई, ਆਪਣੇ ਇਸ ਮਨ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਤੇ ਆਖ, ਹੇ ਮਨ ਕਿਉਂ ਆਲਸ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਰਨ ਪੈ ਕੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰ। हर भगत हर का प्यार है जे गुरमुख करे विचार पाखंड भगत न हो आए दुर्गा बोल सवार तो जन लाया नारलाया जिस अंतर विवेक विचार। ਜੇ ਮਨੁੱਖ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਰਨ ਪੈ ਕੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦਾ ਰਹੇ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਵਸ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਪਿਆਰ ਟਿਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਪਖੰਡ ਕੀਤਿਆਂ ਭਗਤੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਪਖੰਡ ਦਾ ਬੋਲ ਖੁਆਰ ਹੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੋਟੇ ਖਰੇ ਦੇ ਪਰਖਣ ਦੀ ਸੂਝ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਪਖੰਡੀਆਂ ਵਿੱਚ ਰਲਾਇਆ ਰਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। तो तेरे घर आके जो हर राखे पुरकार मन तन तो पे आगे तरे हो में विचो मार धन गुरमुख तो परवान है जो कदे ने आवे बार। ਉਹੀ ਮਨੁੱਖ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸੇਵਕ ਆਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਯਾਦ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਟਗਾਈ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੋਂ ਹਉਮੈ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਮਨ ਆਪਣਾ ਸਰੀਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਮਨੁੱਖ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਟਾਕਰੇ ਤੇ ਮਨੁੱਖ ਜਨਮ ਦੀ ਬਾਜੀ ਕਦੇ ਹਾਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਨਮੁਖ ਹੋਇਆ ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। करम मिले तम पाइये करमे पाया न जाए लक्ष चौरासी करत दे जित मेले सो मिले हर आए नानक गुरमुख हर पाया सदा हर नाम समाए। परमात्मा मनुख ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਿਹਰ ਨਾਲ ਹੀ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਮਿਹਰ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਉਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। 84 ਲੱਖ ਜੂਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਲਈ ਤਰਸਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਉਹੀ ਜੀਵ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਉਹ ਆਪ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਹੇ ਨਾਨਕ, ਜਿਹੜਾ ਮਨੁੱਖ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਰਨ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਉਹੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਲੱਭ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਸਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਲੀਨ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। श्री राग मोहल्ला तीजा सुख सागर हर नाम है गुरमुख पाया जाए अंदर नाम से आइए सहज शांत समाए अंदर रचे हर सच क्यों रचना हर मन गाए। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁੱਖਾਂ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁੱਖਾਂ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਰਨ ਪਿਆ। ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਮ ਦੀ ਰਾਹੀਂ ਆਤਮਿਕ ਅਡੋਲਤਾ ਵਿੱਚ ਲੀਨ ਹੋ ਕੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਜੀਵ ਨਾਲ ਹਰੀ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾ ਕੇ ਹਿਰਦਾ ਸਦਾ ਚਿਰ ਪ੍ਰਭੂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਇੱਕ ਮਿੱਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। आए रे जग दुखिया दूजे पाए गुर शरण आए सुख लए अंजन नाम से आए राव। हे भाई, परमात्मा नूं भुला के माया आदिक होर प्यार विच पै के जगत दुखी हो रहा है। तू गुरु दी शरण पै के हर रोज परमात्मा दा नाम सिमर, इस तरह सुख मानेगा। साचे मैल ना लगाई मन निर्मल हर से आए
गुरमुख शब्द सुखाणी है, हर अमृत नाम समाए, गुर ज्ञान पर चंड सदा स्थिर परमात्मा नूं जतारां दी मैल नहीं लग सकती। उस परमात्मा दा नाम सिमरिया सिमरन वाले मनुख दा मन भी पवित्र हो जाता है। गुरु दी शरण पै के परमात्मा दी सिर सलाह दी बाणी नाल डूंगी सांझ पानी चाहिदी है। जेड़ा सांझ पांदा है ओह आत्मक जीवन देन वाले हरि नाम विच लीन हो जाता है। जिस मनुख ने अपने अंदर गुरु दा ज्ञान चंगी तरह रोशन कर लिया है उसके अंदरों अज्ञानता दा अंधेरा दूर हो जाता है। मनमुख मैले मल परे, हौ मैं तृष्णा विकार, बिन शब्द मैल न उतरे, मल जम में होए खुआर, सातुर बाजी पलक रहे, ना उरुआर ना पार। अपने मन दे पिछे तुरन वाले बंदे मलीन मन रहते हैं, विकारां दी मैल नाल लिपड़े रहते हैं। उन्हां दे अंदर होंबे ते लालच दा रोग टिकिया रहता है। यही मैल गुरु दे शब्द तो बिना नहीं उतरदी। शब्द तो बिना आत्मक मौत सहेड़ के ख्वार हो के जन्म मरण दे गेड़ विच पए रहते हैं। ओहो इस नाशवंत जगत खेड़ विच फसे रहते हैं। इस विचों उन्हां नूं ना कुरला बनना लगता है ना पारला बनना। गुरमुख जप तप संजमी, हर कै नाम प्यार, गुरमुख सदा त्याइये, एक नाम सतार, नानक नाम त्याइये, सबना जिया का आधार। जेड़ा मनुख गुरु दे सन्मुख रहता है वो सिमरन करता है, वो सेवा करता है, वो अपने आप नूं विकारां वल्लों बचाई रखता है, वो परमात्मा दे नाम विच प्यार पाता है। हे भाई गुरु दी शरण पै के सदा करतार दे नाम नूं सिमरना चाहिदा है। हे नानक परमात्मा दा नाम ही सिमरना चाहिदा है। परमात्मा दा नाम सब जीवां दी जिंदगी दा आसरा है। श्री राग महला तीजा, मन मुख मोहे आपिया, दे राग सदा की ना होए, शबद न कीने सदा दुखा, हर दर गात होए, अब मैं गुरमुख होइए, नाम जपे सुख होए। अपने मन दे पिछे तुरन वाला मनुख माया दे मोह विच फसिया रहता है। उसके अंदर ना परमात्मा दी लगन पैदा हुंदी है ना माया वलो उपरामता। ओहो मनुख गुरु दे शब्द नु नहीं विचारदा, इस वास्ते उस नु सदा दुख घेरी रखता है। परमात्मा दी दरगाह विच भी ओ अपनी इज्जत गवा लेता है, पर गुरु दे दसे राह ते तुरिया होमे दूर हो जाती है। नाम विच रंगे जाईदा है ते सुख प्राप्त हुंदा है। मेरे मन ऐन स्थूल रही, नित आसार, सतगुर सेव मोह पर दलै, हर ही माहे उदासार हाव। हे मेरे मन तेरे अंदर ता दिन रात सदा माया दी आस भरी रहती है। हे मन सतगुरु दी दसी सेवा कर, तदो ही माया दा मोह चंगी तरह सड़ सकता है। तदों ही गृहस्थ विच रहिंदिया माया तो उपराम हो सकीदा है। रहाओ गुरमुख करम कमावे, जिसे हर बेराग अनंदर, ऐनिक भगत करे दिन राती, हो मैं मार निश्चंदर, वडे भाग सत संगत पाई, हर पाया सहज अनंदर। गुरु दे सन्मुख रहन वाला मनुख गुरु दे दसे कर्म करता है ते अंदरों खिड़िया रहता है, क्योंकि उसे अंदर परमात्मा दा प्रेम है ते आत्मिक सुख है। उस ओ दिन रात हर वेले परमात्मा दी भक्ति करता है। अपने अंदरों होमे दूर करके ओ बेफिक्र रहता है। बड़ी किस्मत नाल उसनु साह संगत प्राप्त हो जाती है। बड़ी किस्मत नाल उसनु साह संगत प्राप्त हो जाती है जिथे उस नू परमात्मा दा मिलाप हो जाता है ते ओ आत्मक अडोलता विच टिक्या होया सुख मानदा है। तो साधु बेरागी सोई हृदय नाम बसाए, अंतर लाग ना तामस मूले विचों आग दुआए,
नाम निधान सतगुरु दिखाया, हर रस पिया अभाए। ओहो मनुख असल साधु है, ओही बैरागी है, जेड़ा अपने हृदय विच प्रभ दा नाम बसांदा है, उसे अंदर विकारां दी कालक कदे भी असर नहीं करदी। ओ अपने अंदरों आपा भाव गवाही रखता है, सतगुरु ने उस नूं परमात्मा दा नाम खजाना उसके अंदर ही विखा दिता हुंदा है, ते ओ नाम रस रज के पींदा है। जिनकी ने पाया साध संगति पूरे भाग बेराग, मन मुख फिरे न जाने सतगुर हो में अंदर लाग। नानक शब्द रते हर नाम अरंगाए, बिन पैर के ही लाग। परमात्मा नूं जिस किसी ने लब्भा है, साध संगत विच ही बड़े किस्मत नाल प्रभु प्रेम विच जुड़ के लब्भा है, पर अपने मन दे पिछे तुरन वाले बंदे बाहर जंगलां आदि विच तुरे फिरदे हन। ओ सतगुरु दी वडियाई नूं नहीं समझदे, उन्हां दे अंदर होमे दी मैल लगी रहिंदी है। हे नानक, जेड़े मनुख गुरु दे शब्द विच रंगे गए हन, ओ परमात्मा दे नाम रंग विच रंग जाते हैं, पर पा तो बिना पक्का रंग नहीं चढ़ता, ते नाम रंग विच रंगे जान वासे प्रभु दे डर अदब तो बिना पा नहीं मिल सकती। श्री राम महला तीजा, अहि साधा पाइये अंतर सब मत होए। खिन खिन नाम सुमरिये गुण पावे कोय, नाम निदान अपत है मन काग प्राप्त होए। परमात्मा दा नाम रूप सारा उत्तम पदार्थ मनुख दे हृदय विच ही है, गुरु दी शरण पिया ए सौदा हृदय विचों ही मिल पैंदा है। गुरु दी शरण पै के स्वास स्वास परमात्मा दा नाम सिमरना चाहिदा है। जेड़ा कोई नाम प्राप्त करदा है गुरु दी राही करदा है, जिस नु वड्डी किस्मत नाल एक खजाना मिलदा है, उस पासों कदी मुकदा नहीं, क्योंकि नाम खजाना कदे मुक्कण वाला नहीं है। वाहिगुरु जी का खालसा, श्री वाहिगुरु जी की फतेह। पंडित बजाय शब्द पढ़ना। मैं हूं म्यूट रहूंगी। ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੇ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹ ਦੋ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵਿੱਚ। ਆਹੋ, ਬਸ ਸ਼ਬਦ ਚਲੋ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹ ਦੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀ ਚਲੋ ਡਰਾਈਵ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ। ਲਖ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਜੋ ਸਤਿਗੁਰੁ ਨਜਰੇ ਚੜੇ, ਲਖ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਜੇ ਸਤਿਗੁਰੁ ਨਜਰੇ ਚੜੇ। ਨਿਮਤ ਏਕ ਹਰ ਨਾਮ ਦੇ ਮੇਰਾ ਮਨ ਸੰਕੀਤਲ ਹੋਏ। ਨਿਮਤ ਏਕ ਹਰ ਨਾਮ ਦੇ ਮੇਰਾ ਮਨ ਸੰਕੀਤਲ ਹੋਏ। ਸਭੇ ਥੋਕ ਪ੍ਰਾਪਤੇ ਜੇ ਆਵੈ ਇਕ ਹੱਥ, ਸਭੇ ਥੋਕ ਪ੍ਰਾਪਤੇ ਜੇ ਆਵੈ ਇਕ ਹੱਥ। ਜਨਮ ਪਦਾਰਥ ਸਫਲ ਹੈ ਜੇ ਸੱਚਾ ਸਬਦ ਸਤਿ, ਜਨਮ ਪਦਾਰਥ ਸਫਲ ਹੈ ਜੇ ਸੱਚਾ ਸਬਦ ਸਤਿ। ਗੁਰ ਤੇ ਮਹਿਲ ਪ੍ਰਾਪਤੇ ਦੁਖ ਲਿਖਿਆ ਹੋਵੈ ਮਤਿ, ਗੁਰ ਤੇ ਮਹਿਲ ਪ੍ਰਾਪਤੇ ਦੁਖ ਲਿਖਿਆ ਹੋਵੈ ਮਤਿ। ਮੇਰੇ ਮਨ ਕਛੁ ਚਿਤ ਲਾਏ, ਤੁਧ ਬਿਨ ਸਭ ਸੰਜੋਗ ਹੈ ਸਭ ਮਿਥਿਆ ਮੋਹ ਮਾਇ। ਮੇਰੇ ਮਨ ਕਛੁ ਚਿਤ ਲਾਏ, ਤੁਧ ਬਿਨ ਸਭ ਸੰਜੋਗ ਹੈ ਸਭ ਮਿਥਿਆ ਮੋਹ ਮਾਇ। ਲਖ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਜੈ ਸਤਿਗੁਰੁ ਨਜਰ ਕਰੇ।
जिसको पूर्व लिखिया सफल मूरत सफला करी जित सच्चे नाल प्यार। सफल मूरत सफला करी जित सच्चे नाल प्यार। दुख संताप ना लगाई जित हरता नाम आधार। दुख संताप ना लगाई जित हरता नाम आधार। बाह पकड़ गुर का डया सोई उतरिया पार। बाह पकड़ गुर का डया सोई उतरिया पार। खान सुहावा पिस है जिसके संत सभा। खान सुहावा पिस है जिसके संत सभा। सोई तुसे ही नू मिला जिन पूरा मूल बा। सोई तुसे ही नू मिला जिन पूरा मूल बा। नानक बदा करू तहां जिस मूरत में जन्म जरा। ये सद्गुण नजर करे। वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह। राम कली महला की जाय। कुंकार सद्गुर प्रसाद अनंत अनंत या मेरी माए। सद्गुरु में पाया सद्गुर का पाया। सहज सिद्धि मनोरिया वरदाया। राग रतन परवार करिया शब्दों गावणिया। जसोदा गावो हरि के राम जिन बुताया। कहे नानक सच्चे साहिबा सतगुरु ने पाया। ए मन मेरा तू सदा रो हर नाले। हर नाल रो तू मन मेरे जूठ सब विसारना। अंगीकारो करे तेरा कार्य सब सवारना। सन्ना गला सुमरत स्वामी सो ब्रह्म विचारे। कहे नानक मन मेरे सदा रो हर नाले। सच मेरे साहिबा क्या नहीं कर तेरे। कथा तेरे सब कुछ है जिसे विश्व पावे। सदा से खिलाफ तेरी नाम मन बतावे। नाम जिनके मन बसिया वाले सब मेरे। कह नानक सच्चे साहिबा क्या नहीं कर तेरे। सच्चा नाम मेरा गारो सच नर्मदार मेरा जिन सिखा सब दुआया। हर सांस सुख मन आयो क्या जिन इच्छा सब सजाया। सदा कुर्बान की सागर विश्वास जिस आया। कहे नानक सुनो सुन तो सबक करो प्यारो। सच्चा नाम मेरा मेरा गारो वाजे पंच सब तर्क भागे सबदवाजे कल्ला जिन पर सारया। पंचजूत दुर्वस्थ कीते काल संकट मारिया। तू परम पाया तू जिनको से नाम हर के लागे। कहे नानक सच होया विपत अनहद वाजे। मन सुनो उदपगियो सगल मनोरथ पूरे। पार ब्रह्म प्रभ पाया उतरे सगल मंजूरे। दुख रोग संताप उतरा सुनी सच्ची बाणी। संसार से सबसे पूरे दुख से जाने। सुनते पुनीत क्याते पवित्र सतगुरु दया पर पूरे। मनवंत नानक गुरु चरण लागे बाजे हमें पूरे श्लोक। पवन गुरु पाणी पिता माता सच महत दिवस नैन दुई गाय गाया। खुले चरण जग संगे आया बुरे आया बाजा कर्म दूर। करनी आपो आपी से मेरे से दूर। जिन्ने नाम त्याया गे मुखत काल। नानक ते मुखी उगले सुखी नाम। वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह। तुम ठाकर तुम तेरे दास जियो पिंड सब तेरी राख।
वाहगुरु को न जाने तुमरा अंत भगवंत सगल सामग्री तुमरे सूत्र तारी तुमते हो तो आज्ञाकारी तुमरी गत मित तुम ही जाने नानक दास सदा कुर्बानी एक ओंकार वाहिगुरु जी की सेवा श्री भगवती जी की पातशाही दसवें श्री भगवती जी सहाय प्रथम भगवती समर्पय गुरु नानक प्रिय सहाय श्री गुरु अंगद ते अमरदास नामदास संग सहाय अर्जन हर गोविंद नु सिमरो श्री हरि राय श्री हरि कृष्ण जी के आय श्री कृष्ण सब सिख जाए एक बहादुर सिमरी है करना गावे साहेब सब साई होता है जिसमें पाशाह श्री गुरु गोविंद सिंह जी सब साई होता है दूसरा पाशाह जी जो श्री गुरु ग्रंथ साहब जी दे पाठ दीदार का ध्यान करके पाशाह जी बोलो जी वाहेगुरु वाहे पंजा प्यारा चौहान साहब साधियां चालिया मुक्तियां अर्थियां जपियां तपियां जपियां जिन्हां नाम जपिया वन छकिया देख लाई थी वाहे जी चंद्र पिता इतना प्यारा प्यारा की कमाई का ध्यान करके खालसा जी बोलो जी वाहेगुरु वाहेगुरु जिन्हां संगा सिंगड़िया ने धर्म हेत बंधन कटाए थोपने लगवाई आ रहा नाल किराए गुरु गाए धर्म ने हारा गुरुद्वारा की सेवा लिए कुर्बानियां कीतियां इतना प्यारा प्यारा की कमाई का ध्यान करके खालसा जी बोलो जी वाहेगुरु पंजाब तख्तां सरबत गुरुद्वारा का ध्यान करके खालसा जी बोलो जी वाहेगुरु वाहेगुरु इसमें सरबत खालसा जी करदाता जी सरबत खालसा जी को वाहेगुरु वाहेगुरु चितावा चितावन का सत्कार करब तू पवे जान जो खालसा जी का संतार चरिया देखे सते मेरे ती पैर पंक्ति जी साहब जी साहे खालसा जी के बोल वाला बोलो जी वाहेगुरु वाहेगुरु सिखानु सिखी दान रह दान विवेक दान विशा दान भरोसा दान दाना सिद्धान नाम दान श्री अमृतसर जी के स्नान चुकियां कंडे बंगे जुगो जुगो धर्म का जयकार खालसा जी के बोल वाला बोलो जी वाहेगुरु सांदा मन निवा मसी के पत्कारा पा वाहेगुरु हे निमाणिया दे मान के पिता वाहेगुरु आद देवगुरु सहज पाठ साहब की अरदास है जी अनंत साहब की अरदास है जी कीर्तन साहब की अरदास है जी अखर वाडा प्रताप माफ करना सबदे कारज रात करने गुरु महाराज गुरु द्वारा चढ़े को चढ़ा दी सारी संगत की हाजिरी कबूल करना संगत नु गुरुद्वारा साहब बनाने दे सहायता करना सही प्यारे मेल जिन मिलया तेरा नाम किताबा नानक नाम चढ़ी कला तेरे पाने सरबत का भला वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह गया पे काल की तबै चलायो पंथ सब सिखन को हुक्म है गुरु मान्यो ग्रंथ गुरु ग्रंथ जी मान्यो प्रगट गुरा की दे जो सब को मिल वो चाहे को शब्द मिले राज करेगा खालसा आकी रहे न कोई वार होए सब मिलेंगे बच्चे चरण जो होए वाहेगुरु नाम जहाज है चढ़े तो उतरे पार जो चढ़ा कर सेव देव गुरुपार तारन हार कुंडा जाते हाथ में कलगी तो एक चीस गोविंद हमरी रक्षा करे गुरु कलगी हर जगदीश बोले सो निहाल सो श्री अकाल फिर फिर प्रव्याया करया तां शरण आई नानक की प्रव्या थी गुरे अपनी भक्ति लाई सज्जन सच्चा पातशाह सिर सहन ने साहो जिस पास बैठया सोई है सुना दा विसाहो अंग नंबर 115 पैरो महला पंजवा मन तन राता राम रंग चरणे सर्व मनोरथ पूर्ण करने खाट कहर गावत भगवंत सतगुर छीनो को रामन सोवट पागी जिस नाम ते आ टिके संतर संसारा सोई ज्ञानी जो सिमरे एक सो तनवंता जिस बुद्ध विवेक सो कुलवंता जे सिमरे स्वामी सो पतवंता जिस जे आप पछानी गुर प्रसाद परम पद पाया गुण गोपाल जिन रहन ते आया
बंधन दूर में आता, हर के चरण हृदय माहे निवासा। कहो नानक जाके पूर्ण कर्मा, सो जन आया प्रभु की शरणा। हाथ कर पावन संकी ने, राम चरण रुकना जी ने। सो जन आया प्रभु की शरणा, हाथ पवित्र पावन संकी ने, राम चरण रुकना जी ने। करो महला पंजवा, मंत्र राता राम रंग चरणा, सर मनोरथ पूर्ण करने। नंबर 1150, 1150। करो महला पंजवा, मंत्र राता राम रंग चरणे, सर्व मनोरथ पूरे करने। आठ पैर गावत भगवंत, सदगुरु दीनो पूरा मन। हे पाए जिस मनुख नो गुरु ने, सारे गुणा नाल भरपूर नाम मंत्र दे दिता। उसकी उम्र अठे पहर भगवान दे गुण गाने जी है। परमात्मा उस दिया सारिया लोड़ा पूरिया करता रहता है। उसका मन उसका तन परमात्मा के चरणों के प्यार में मस्त रहता है। जो सोवत पागी जिस नाम प्यार, तिसके संतरा संसार राव। हे पाए जिस मनुख का परमात्मा के नाम में प्यार बन गया है, वो वड्डे भागा वाला है। उस मनुख की संगत में सारा जगत संसार समुंदर तो पार लग जाता है। वाह सोई ज्ञानी जे सिमरई, सो धनवंता जिस बुद्ध विवेक। सो कुलवंता जे सिमरे स्वामी, सो पतवंता जे आप पुछानी। हे भाई जड़ा मनुख एक प्रभु का नाम सिमरता रहता है, वही आत्मक जीवन की सूझ वाला होता है। जिस मनुख ने चंगे मंदे कर्म दी परख दी अकल पा आ जाती है, वो मनुख नाम धन का मालक बन जाता है। जेड़ा मनुख मालक प्रभु नु याद करता रहता है, वो सब तो उसे प्रभु नाल छू के उसकी कुल वाला बन गया। जेड़ा मनुख अपने आचरण नु पड़ता रहता है, वो लोक परलोक विच इज्जत वाला हो जाता है। गुरु प्रसाद परम पद पाया, गोविंद गोपाल बिन रहन ध्याया। टूटे बंधन पूर नहीं आता, हर के चरण निवासा। हे भाई जिस मनुख ने गुरु की कृपा नाल दिन रात हर वेले परमात्मा ने गुण गाने शुरू कर दिते, उसनों सब तो उच्चा आत्मिक दर्जा मिल गया। उस दिया माया दे मोह दिया सब माया सुख दिया, उस दिया सब आशा पूरिया हो गईया। परमात्मा के चरण उसके हृदय विच सदा ले चुक गए। कहु नानक जाके पूरन कर्मा, सो जन आया प्रभु की शरणा। आप पवित्र पावन सब की ने, राम रसायण रचना की ने। हे नानक आख हे पाए जिस मनुख दे पूरे भाग जा कहते हैं, वो मनुख परमात्मा की शरण में जा कहता है। वो मनुख आप सच्चे आचरण वाला बन जाता है। जेड़े उसकी संगत करते हैं, उन्होंने सारे भी पवित्र जीवन वाला बना लेता है। वह मनुख अपनी जीव नाल सब रसा तो श्रेष्ठ नाम रस में टपदा रहता है। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। जो भाई साहब अमरी करो हाथ दे रक्षा, पूर्ण होए चित की इच्छा। तब कर मन मन रहे हमारा, अपना जान करो पुचकारा। हमरे दुष्टगा तुम काओ, आप हार दे मोहे बचाओ। सुखी बता मोरो परवारा, सेव सिख सदा करतारा। मोरे जाने कर दे करिया, समझा रिन को आज सिंगरिया। पूरन दे हमारी आशा, तो सजन की रहे प्यासा। तुम्हें छाड़ कोई अवर न क्याओ, जो गुर चाहूँ सो तुमसे पाओ। सेव सिख हमारे तारिया, तुम सब सतर हमारे मारिया। आप हाथ दे मुझे अवरिया, मरण काल का त्रास नवरिया। हो जो सदा हमारे पछा, जी करियो रक्षा। राख लियो मो राख नहारे, साहेब संत सहाय प्यारे। दीन बंधु के हमता, तुम हो करी सको जो क्षमता।
काल पाए ब्रह्मा बत्तरा, काल पाए त्रिजीव करा, काल पाए कर विसंतपाता, तुरंत काल का किया कमाता, जवन काल जो भी कियो, वेदराज ब्रह्मा जो कियो, जवन काल सब लोक सवारा, नमस्कार है पाए हमारा, जवन काल सब जगत बनायो, देव दैत सज्जन उपजायो, आदम से क्या अवतारा, थोड़ गुरु समझियो हमारा, नमस्कार तिथि को हमारी, सदन पर जाने आप सवारी, फिर मन को तुम गुण सुख दियो, सतरंग को पर मोहब्बत कियो, कर के अंतर की जानत, भले बुरे की तीर्थ शानत, तीर्थ से कुंतर छोला, सब पर कृपा तुझ पर फूला, संतन दुख पाए ते दुखी, सुख पाए साधन तिल की, तीर्थ शानत, कर की जानत, जब उस तरफ परा पटकारा, प्रजा तरफ का दे अपारा, जब अपरख कर कहूँ कम हो, तुम मैं बिलक दे कर सब हूँ, जैसे बदन श्री सब तारे, आप अपने गुरु विचारे, तुम सभी के रहस्य आलम, जानत वेद के आलम, धर्म पार यज्ञ पार निर्लम, आदर नीला नारी संभव, साता मूल चार चुकिंदा, आजा को प्यार नकावत देदा, ताको कृपा हनुमानत महा मूल कर न जानत महादेव, तो कह सदा शिव निरंकार का चिन्ह के, आप अपने बुद्ध है देती बंदत किन जंतु है तेती, सुनवा लताना जाए प्रचारा, कह गए सुजा प्रथम संसारा, ठीक है रूप रूप स्वरूपा, रंग कयो राव कह रूपा, अंदर जेरा छे तनकी में, गुप्त गुप्तान बहुत रतिनी ने, कहो फूल राजा है बैठा, कहो सिमर प्यो शंकर कैठा, सगरी श्रेष्ठ लिखाए संभव, आज युवा स्वरूप स्वयंभव, अब इच्छा मेरी तुम करो, ठीक कुमार अच्छी की तुम करो, दूसरे से उसने कुछ पाता, सबल मेरे करो रंग पाता, जे अस्तु तब सरनी पराया, किंचे दुष्ट दुष्ट है मराया, कमर जवन पल परे त्यारे, किंचे तुम संकट करता रहा, जो पल को एक बार त्या है, ताके काल निकट नहीं आया, रक्षा रहता ही उत्पाला, दूसरे तरह तुत्पाला, कृपा तृष्ण जाय निहरे हो, ताका ताप तनिक मोहरे हो, ऋतु कर्म सब होए, दुखान है सके न कोई, एक बार दिन तुम्हें सुबारा, काल पास से ताहे उबारा, जिंदर नाथ से हारो कहा, दारद दुष जोग से रहा, खड़क देश में शरण त्यारी, आवहा दे लियो बारी, सर्व गुरु न हो सहाय, दुख दोष लियो बचाई, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।